अगर आपका दिमाग तेज है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद तरबूज निकलेगा या अंडा? जिनको लगता है इसके अंदर तरबूज निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में के लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर अंडा है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में एल लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। अगर तू इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करता है तो तुझे अगले आने वाले 1 घंटे में एक बहुत बड़ा खुशखबरी मिलेगी। यदि तुझे विश्वास नहीं होता तो खुद ही अनुभव कर। दोस्तों ही तो तरबूज था जिसका जवाब सही, तो कमेंट कीजिए।